दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है? आपके मोबाइल से आवाज़ आना बंद हो जाता है या फिर आवाज़ आ रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा स्लो आ रहा है, सुनाई नहीं दे रहा है? तो कैसे आप अपने मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम ठीक करेंगे? इस वीडियो के अंदर मैं आपके मोबाइल में कुछ ऐसे सेटिंग्स बताऊंगा जिससे अपने मोबाइल के अंदर करने के बाद आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। आपको अपने मोबाइल में कोई भी ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत ही कम आवाज़ सुनने को मिल रहा है, सही से साउंड नहीं आ रहा है या फिर बीच बीच में बंद हो जाता है साउंड आना, ये प्रॉब्लम आप ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा जिसे एक बार आपको अपने मोबाइल के अंदर करना है। अगर आप जानना चाहते हैं मोबाइल में वो सेटिंग है क्या जिससे आप करके अपने मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम ठीक कर सकें, वीडियो को बिना उसके पूरे आखिर तक ज़रूर से देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको फ्रीओ चलेगा, फ्रीओ से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से फ्रीओ पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। भाई दोस्तों, मैं आपको बता सकता हूँ कैसे आप अपने मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम ठीक करेंगे। इसके लिए आपको अपने मोबाइल में सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद थोड़ा सा नीचे, ये नीचे ऑप्शन है साउंड एंड वाइब्रेशन, यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको ये चेक करना है कहीं म्यूट पर तो ये सेट नहीं है। वैसे आपको इसके अंदर आपको 3 ऑप्शन मिलेंगे, साउंड, वाइब्रेट, म्यूट। अगर यहाँ पर म्यूट या फिर वाइब्रेट पर सेट रहता है, ऐसे में जब भी आपके फ़ोन पर कॉल आता है या फिर आप म्यूज़िक प्ले करके सुनते हैं, वीडियो देखते हैं, तो यहाँ पर आवाज़ नहीं आता है, साउंड नहीं आता है। इसे आपको म्यूट और वाइब्रेट पर नहीं रखना है, साउंड पर सिलेक्ट करके रखना है। इससे साउंड प्रॉब्लम आप ठीक कर सकते हैं, सही से आपको साउंड आने लगेगा। ठीक है, ये था पहला सेटिंग। अभी बढ़ते हैं दूसरा सेटिंग। उससे पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से फ्रीओ पे लाइक करना। आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और ये फ्रीओ को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जहाँ पर भी उसकी शेयर करना ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, वो भी अपने मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम ठीक कर सकें। तो यहाँ पर यह सर्च ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, सर्च कर लीजिए डू नॉट डिस्टर्ब, ये लेकर आपको सर्च करना है। जैसा आप सर्च करेंगे यहाँ पर ये डू नॉट डिस्टर्ब सिलेक्ट करना है और ये आपको चेक करना है यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग कहीं ऑन तो नहीं है। अगर यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग ऑन रहता है, ऐसे में साउंड नहीं आता है, आवाज़ सुनाई नहीं देता है। अक्सर कई बार गलती से ये सेटिंग ऑन हो जाता है या फिर अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं वो ये सेटिंग ऐसे में ऑन कर लेते हैं जिसकी वजह से स्पीकर से साउंड नहीं आता है। ये सेटिंग आपको ऑफ करके रखना है। तो अक्सर कई बार ऐसा भी होता है, रात को हम ये सेटिंग ऑन करते हैं डू नॉट डिस्टर्ब, फिर इसे बाद में हटाना भूल जाते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है। डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग आपको ऑफ करके रखना है ताकि स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनाई दे। ये 2 सेटिंग करके आप स्पीकर में जो साउंड प्रॉब्लम है उसे आप ठीक कर सकते हैं। अब मैं आपको तीसरा सेटिंग बताता हूँ जिससे आप साउंड इंक्रीज़ कर सकेंगे। साउंड इंक्रीज़ करने के लिए यहाँ से बैक करते हैं, दोबारा से आपको सेटिंग के अंदर आना है। सेटिंग में आने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन सिलेक्ट करना है, नीचे आना है, नीचे ऑप्शन है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स, सिलेक्ट कर लीजिए। इसके अंदर देखिए ऑप्शन है इक्वलाइजर, सिलेक्ट करना है और इसे आपको नॉर्मल, पॉप, क्लासिक इस पर सेट करके नहीं रखना है, इसे आपको कस्टम करना है। और नीचे यहाँ पर ये जो 10 dB है, अगर ये इस तरीके से कम है तो इसे आपको फुल रखना है ताकि स्पीकर साउंड कई गुना तक बढ़ जाता है इससे। ठीक है, ये करने के बाद यहाँ से बैक करना है। एड ऑफ साउंड ये सेटिंग यहाँ से ऑन नहीं करना है, एड ऑफ साउंड इसके ऊपर क्लिक कीजिए, ये सेटिंग ओपन हो जाएगा। फिर ये सेटिंग आपको ऑन करना है, एड ऑफ साउंड फॉर इसके ऊपर क्लिक कीजिए। मीडिया एंड कॉल्स आपको सिलेक्ट करना है ताकि कॉल के दौरान आपको सामने वाले का आवाज़ भी ये वाले स्पीकर से सही से सुनाई दे। फिर नीचे यहाँ पर देखिए 30 to 60 ईयर्स ओल्ड, ये आपको सिलेक्ट करना है। इससे होगा स्पीकर का साउंड कई गुना तक तेज हो जाता है। अगर आपको लग रहा है 30 to 60 ईयर्स ओल्ड के अंदर फिर भी कम आवाज़ सुनाई दे रहा है, इससे आप ओवर 60 ईयर्स ओल्ड ये करना है ताकि स्पीकर का आवाज़ कई गुना तक तेज हो जाता है। ये कुछ सेटिंग करके आप अपने मोबाइल के अंदर साउंड प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। आपको हाई क्वालिटी साउंड के साथ तेज आवाज़ भी सुनने को मिलेगा। अगर आपको फ्रीओ अच्छा लगा, फ्रीओ से कुछ भी सीखने को मिला, ज़रूर से फ्रीओ पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।